ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਪੰਜਾਬ ਬੋਲਦਾ ਦੇਖ ਰਹੇ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਮੈਂ ਅਮਨਦੀਪ ਸਿੰਘ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦਾ। ਦੋਸਤੋ, ਅੱਜ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੁੱਜੇ ਹੋਏ ਹਾਂ। 5ਵਾਂ ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਯੋਗ ਦਿਵਸ ਮਨਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕ ਯੋਗ ਦੀ ਜਿਹੜਾ ਅਭਿਆਸ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਪੁੱਜੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਸਵੀਰਾਂ ਦਿਖਾ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਕਿੰਨੇ ਸ਼ਿੱਦਤ ਦੇ ਨਾਲ ਲੋਕ ਯੋਗ ਦਿਵਸ ਮਨਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਯੋਗ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਵੱਖ ਵੱਖ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿਉਂਕਿ ਸ਼ਾਨਦਾਰ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ 5ਵਾਂ ਯੋਗ ਦਿਵਸ ਮਨਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਤਨ ਮਨ ਦੀ ਤੰਦਰੁਸਤੀ ਦੇ ਲਈ ਲੋਕ ਅੱਜ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਯੋਗ ਮਨਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਪੁੱਜੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਇੱਥੇ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਹੋਰ ਸਰਕਾਰੀ ਅਧਿਕਾਰੀ ਵੀ ਯੋਗ ਦੇ ਅਭਿਆਸ ਦੇ ਲਈ ਅਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਯੋਗ ਦੇ ਬਾਰੇ ਸੰਦੇਸ਼ ਦੇਣ ਦੇ ਲਈ ਪੁੱਜੇ ਹੋਏ ਨੇ। 5ਵਾਂ ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਯੋਗ ਦਿਵਸ ਮਨਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਲਗਾਤਾਰ ਤੰਦਰੁਸਤੀ ਦੇ ਲਈ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਯੋਗ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਵੱਖ ਵੱਖ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਅਭਿਆਸ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਦੁਹਰਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਆਪਣੇ ਤਨ ਅਤੇ ਮਨ ਦੀ ਤੰਦਰੁਸਤੀ ਦੇ ਲਈ। ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਯੋਗ ਕਰਦੇ ਸਮੇਂ ਖਿੜੇ ਚਿਹਰੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਇਸ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਸਵੇਰ ਦੇ ਸਮੇਂ ਖਿੜੇ ਚਿਹਰੇ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲ ਰਹੇ ਨੇ। ਤਨ ਅਤੇ ਮਨ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਆਤਮਿਕ ਤੰਦਰੁਸਤੀ ਦੇ ਲਈ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈ 21 ਜੂਨ ਨੂੰ ਅੱਜ ਯੋਗ ਦਿਵਸ ਦਾ ਅਭਿਆਸ ਕਰਕੇ ਤਨ ਅਤੇ ਮਨ ਨੂੰ ਤੰਦਰੁਸਤ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਹੋਰ ਤਸਵੀਰਾਂ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਜਿੱਥੇ ITBP ਦੇ ਜਵਾਨ ਵੀ ਲਗਾਤਾਰ ਯੋਗ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਤਨ ਮਨ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਤੰਦਰੁਸਤ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਨੇ। ITBP ਦੇ ਜਵਾਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਇੱਥੇ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਤੈਨਾਤ ਨੇ ਅਤੇ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਯੋਗ ਅਭਿਆਸ ਕੀਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਘੋੜਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬੈਠ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਜਵਾਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਯੋਗ ਦੇ ਅਭਿਆਸ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਤੁਹਾਡੇ ਦੇ ਲਈ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਤਸਵੀਰਾਂ ਸਾਬਤ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਣਾਅ ਭਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਲਗਾਤਾਰ ਵਧਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਜਵਾਨਾਂ ਦੇ ਲਈ ਵੀ ਯੋਗ ਕਿੰਨਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, ਯੋਗ ਦੇ ਅਭਿਆਸ ਕਿੰਨੇ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨੇ। ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਅਭਿਆਸਾਂ ਦੇ ਲਈ ਹੁਣ ਜਵਾਨ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਘੋੜਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਯੋਗ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਤਨ ਅਤੇ ਮਨ ਨੂੰ ਤੰਦਰੁਸਤ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਅਤੇ ਕੁਝ ਹੋਰ ਤਸਵੀਰਾਂ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਗੱਲਬਾਤ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਕਰਾਂਗੇ ਅਤੇ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਇਸ ਪ੍ਰਤੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸੁਝਾਅ ਅਤੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰਤੀਕਰਮ ਦੇਖਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਸੋ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ। कि चंडीगढ़ के अंदर आज ऐसा लगता है कि हमारे ईश्वर भी हम लोगों पर कृपा कर रहे हैं कि बहुत ही सुहावना दिन आज योग दिवस के दिन, इंटरनेशनल योग दिवस के दिन हम लोगों को शायद ऊपर से भी ब्लेसिंग मिल रही है। और मैं सब चंडीगढ़ वासियों को जिन्होंने भी यहाँ पे
योग का अभ्यास किया, उन लोगों को सबको बधाई देना चाहता हूँ, पूरे पंजाब को भी बधाई देना चाहता हूँ, बहुत बहुत धन्यवाद। सो ये सन वीपी सिंह बदनौर पंजाब के राज्यपाल जिन्होंने योग दिवस संबंधी साढ़े नाल गलबात की, तो कुछ लोग मौजूद ने, जानते हैं कि योग करके उन्होंने किस तरह का जिहड़ा महसूस होया। सत श्री अकाल जी। हाँ जी, की नाम है जी? नीलम। अच्छा, हुण योग दिवस मनाया तो योग का अभ्यास भी किया, किस तरह का महसूस कर रहे हो? बहुत अच्छा जी, मोदी साहब का बहुत धन्यवाद, बहुत ज़्यादा शुक्रिया। शरीरक तौर पर संतुष्टि हो रही है, आराम आ रहा है? बहुत फिट है असं, बहुत वधिया। देखो सानू 12 साल हो गए योग नाल जुड़े, असं गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ योगा 23 सेक्टर उत्थे योगा करते, सानू 12 साल हो गए, अज पूरे 12 साल हो गए। अज अंतरराष्ट्रीय दिवस मनाए दे तौर पर भी मनाया जा रहा, पंजवां अंतरराष्ट्रीय दिवस ते पूरे विश्व दे विच हुण योगा जिहड़ा भारत दा योगा है वह पूरे विश्व दे विच मनाया जा रहा, इस नूं लैके किवें देख रहे हो? इहनूं लैके भी आपां बहुत ज़्यादा मतलब अच्छा फील करते हैं, भी बहुत ही ज़्यादा अच्छी गल है, भी जिस तरह पूरे लोग योग नाल जुड़ गए, बहुत ज़्यादा अच्छा है, बीमारियों तो बचांगे इहदे नाल आपां। बहुत बहुत धन्यवाद। सत श्री अकाल। सत श्री अकाल। की नाम है जी? मेरा नाम कृष्णा गोयल है। अच्छा, अज योग दिवस मनाया गया तो पंजवां अंतरराष्ट्रीय योग दिवस ही, किस तरह का महसूस कर रहे हो, किस तरह का सेहत दे विच भी किस तरह का बदलाव देख रहे हो? मैं एक्चुअली 2000 से जुड़ी हुई हूँ, पर मैं ये कहती हूँ कि प्रधानमंत्री जी का पूरे विश्व पर बहुत बड़ा एहसान है। मैं आपको एक मिनट में बताती हूँ, जैसे जब हम योग करते हैं तो शरीर को जैसे एक तरफ खींचते हैं तो उससे हमारी जो नसें जहाँ पे ब्लॉकेज होती है वो खुल जाती है, उसके बाद हम प्राणायाम करते हैं तो ब्लड की सप्लाई जहाँ पर रुकी होती है वो ब्लड की सप्लाई वहाँ पर शुरू हो जाती है। इस तरह योग बहुत बड़ा हमारे पर एक एहसान है। और मैं आपको बता दूं कि 2015 में मेरे को ट्यूमर की प्रॉब्लम थी, PGI 32, अल्केमिस्ट सारे कहते 3 महीने की लाइफ है, 3 महीने की लाइफ है, पर हमारे भारतीय योग संस्थान के मंत्री श्री देसराज जी ने कितना ना कितने योग के नाल काफ़ी प्रभाव तो एक असर भी देखने को मिल रहा है, तुसी योग कीता? मेरा नाम आरआर पासी है, मैं पतंजलि योग समिति से हूँ। सबसे बड़ी बात यह है कि सबसे पहले तो हम माननीय प्रधानमंत्री जी को बहुत बहुत मुबारकबाद देते हैं कि जिनके प्रयास से आज पूरा विश्व जो है वो योगमय हो गया है। अच्छा, योग कीता है, किस तरह का प्रभाव शरीर को देखने को मिला, क्योंकि टेंशन भरी जिंदगी होती है तो एक दिन आज योग का रखा गया? मैं तो योग 2004 से कर रहा हूँ, आज रोजाना कर दे हर रोज़। मैं चंडीगढ़ में यहाँ पतंजलि की 82 योग कक्षाएं चल रही हैं, निरंतर चल रही हैं, हमारे यहाँ पर तकरीबन 250 जो है योग शिक्षक हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि जब एक घंटा आप निकालोगे तो पूरा 24 घंटे ना आप पूरी तरह से स्वस्थ भी रहोगे और ऊर्जापूर्ण भी रहेंगे आप। ये बिल्कुल, एक घंटा कटोगे तो स्वस्थ रहेंगे। तुम योग कीते? हाँ जी। किस तरह का महसूस है? बहुत अच्छा, रिलैक्स। हम लोग रोज सुबह उठ के आ जाती हूँ पार्क में, रोज करती हूँ। अच्छा, तुसी भी कीता जी? हाँ जी। किस तरह महसूस कर रहे हो योग तो बाद? मुझे बहुत अच्छा, मैं योग के बाद बहुत अच्छा शरीर हो जाता, बिल्कुल हल्का हो जाता है, शरीर में कोई रोग नहीं रहता, ऐसे लगता है बिल्कुल निरोग हो गए। बिल्कुल जी, बहुत बहुत धन्यवाद। सो लोगों के नाल गलबात कर रहे हैं, वड्डी गिणती दे विच लोग भी मौजूद ने, हर वर्ग मौजूद है। श्रीकाल जी। की नाम है? गुरदीप कौर। अच्छा, योग अज एक 21 तरीक जी है रखी गई है, 21 जून अंतरराष्ट्रीय दिवस के उत्ते मनाया जा रहा है, पूरे विश्व के योग जोड़ा हूँ भारत तो पूरे विश्व के चले गया, अज के दिन योग किया तो किस तरह महसूस कर रहे हो? असं वैसे तो रैगूलर क्लास लेंगे, मेरी क्लास चलती है रैगूलर, मैं योग शिक्षक सर्टिफाइड योग शिक्षक हाँ, तो अज के दिन एक सारे समूहिक तौर के उत्ते योग करके सानू बहुत ही वधिया महसूस होंदा है, तो बहुत ही अच्छा लगता है। वैसे भी असं रैगूलर क्लास लेंगे, रैगूलर करते हैं, तो बहुत वधिया योगा टीचर हाँ, अं सर्टिफाइड पतंजलि वालों और आरआर पासी सर की अगवाई के वैसट में चंडीगढ़ वैसट के अलग अलग जगह पर योग क्लासा चल दिया ने। बहुत बहुत धन्यवाद। सो तुहानू इधर तस्वीर भी दिखाते हैं कि किस तरह योग तो बाद लोगों के वलों जोड़ा ये अपना खुशी जाहिर की जा रही है, मेरे पिछे तस्वीर देख सकते हो कि वड्डी तादाद के लोग इतने पुजे हुए हैं चंडीगढ़ के सैक्टर 17 के विच, तो योग दिवस में लैके काफ़ी तैयारियां तो खुशी का माहौल भी देखने को मिल रहा है। इतने रुकते हैं एक छोटे जे ब्रेक के लिए, मिलते हैं ब्रेक तो बाद। ब्रेक तो बाद दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है, तो कुछ होर लोग मौजूद ने, जानते हैं कि योग करने तो बाद किस तरह का महसूस कर रहे हो? सत श्री अकाल जी। सत श्री अकाल जी। की नाम है जी? जगविंदर कौर। अच्छा जगविंदर जी, योग करके किस तरह का महसूस कर रहे हो? बहुत अच्छा लगा जी, बहुत वधिया। अच्छा, रोजाना करते हो योग? हाँ जी। तो अज 21 तरीक जी निश्चित की गई है पूरे अंतरराष्ट्रीय पद्धर के उत्ते योग मनाया जा रहा है, शरीरक तौर पर किस तरह योग जो शरीर को प्रभाव करता है? बहुत वधिया करता जी, बहुत। सत श्री अकाल जी। सत श्री अकाल। की नाम है जी? प्रीशा गोयल। अच्छा, किस तरह लग रहा है हुण योग करके? योग करके बहुत अच्छा फील हो रहा है जी, पूरा लाइट बॉडी फील होंगी है।
ਅੱਛਾ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਕਰਦੇ ਹੋ ਜੋ ਕਿ ਅੱਜ 21 ਤਰੀਕ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡਾ ਰੂਟੀਨ 'ਚ ਯੋਗ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਮਾਰਨਿੰਗ 5:30 ਵਜੇ ਉੱਠ ਕੇ ਅਸੀਂ ਰੂਟੀਨ 'ਚ ਯੋਗ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸਾਡਾ ਇਹ ਪੂਰਾ ਗਰੁੱਪ ਮੈਂਬਰ ਹੈ ਸਾਡੇ ਅੱਛਾ ਪੂਰਾ ਗਰੁੱਪ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਰਲ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਯੋਗ ਕਰਦਾ ਹੈ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਹਾਂਜੀ ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਜੀ ਊਸ਼ਾ ਗਰਗ ਅੱਛਾ ਊਸ਼ਾ ਜੀ ਯੋਗ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਰੀਰ ਨੂੰ ਪ੍ਰਭਾਵ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਕਿਉਂਕਿ ਲਗਾਤਾਰ ਟੈਨਸ਼ਨ ਭਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਇੱਕ ਦਿਨ ਮਿੱਥੀ ਗਈ ਹੈ ਯੋਗ ਦੇ ਲਈ ਪੂਰੇ ਸਰੀਰ ਮੇਂ ਫਲੈਕਸੀਬਿਲਟੀ ਹੈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਜੀ ਸੁਸ਼ਮਾ ਖੁਰਾਨਾ ਅੱਛਾ ਸੁਸ਼ਮਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਟੀਚਰ ਹੋ ਗਰੁੱਪ ਦੇ ਲੀਡਰ ਵੀ ਮੰਨੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ ਅਤੇ ਯੋਗ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰਤੀਕਰਮ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਵੱਖ ਵੱਖ ਹਲਕਿਆਂ ਤੋਂ ਲੋਕ ਇੱਥੇ ਪੁੱਜੇ ਹੋਏ ਨੇ ਅਤੇ ਯੋਗ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ 21 ਤਰੀਕ ਮਿੱਥੀ ਗਈ ਹੈ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰਭਾਵ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਸਭ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਹਲਕਾ ਫੁਲਕਾ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦੇ ਹੈ ਰੋਗਾਂ ਤੋਂ ਦੂਰ ਰਹਿ ਰਹੇ ਹੈ ਐਕਟੀਵਿਟੀ ਬਹੁਤ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਚੱਲ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਉਹ ਵੀ ਅੱਜ ਚੱਲ ਰਹੇ ਹੈ ਖੂਬ ਅੱਛਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਜਿਹੜਾ ਯੋਗ ਹੈ ਉਹ ਇੱਕ ਦਿਨ ਦੀ ਬਜਾਏ ਰੋਜ਼ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਸੰਦੇਸ਼ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਜਿਹੜਾ ਯੋਗ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਪਣਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਰੋਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸਵੇਰੇ 5 ਵਜੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 7 ਵਜੇ ਤੱਕ ਰੋਜ਼ ਕਲਾਸ ਹੈ ਠੀਕ ਬਿਨਾਂ ਨਾਗੇ ਕੋਈ ਛੁੱਟੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਰੈਗੂਲਰ ਕਲਾਸਿਸ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਔਰ ਸਾਰੇ ਬਹੁਤ ਫਾਇਦਾ ਉਠਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਆਪਣਾ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਰੂਪਾਲੀ ਹੈ ਅੱਛਾ ਯੋਗ ਕੀਤਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਫੀਲ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਰਿਲੈਕਸ ਬਾਡੀ ਬਿਲਕੁਲ ਰਿਲੈਕਸ ਫੀਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ 5-6 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਲਗਾਤਾਰ ਯੋਗ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਹੁਣ ਇੱਕ ਗਰੁੱਪ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਛੋਟੇ ਵੱਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਆਉਂਦੇ ਆ ਉਹਦੇ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਕਿੰਨੀ ਦੇਰ ਅਭਿਆਸ ਕਰਦੇ ਹੋ ਘੰਟੇ ਤੋਂ 1.5 ਘੰਟਾ ਸਵੇਰੇ ਸ਼ਾਮ ਸੁਬਾਹ ਮਾਰਨਿੰਗ 5 ਅੱਛਾ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਫਾਇਦਾ ਕੀ ਹੈ ਤੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਭਾਵ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਆਉਂਦਾ ਸਰੀਰ ਦੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਬਾਡੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਐਕਟਿਵ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਤੋਂ ਬਚਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ 39 ਈਅਰਸ ਦੀ ਹੈ ਔਰ ਇਹ ਲੱਗਦੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਇਹ 39 ਸਾਲ ਦੀ ਹੈ ਜੀ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕੁਝ ਹੋਰ ਲੋਕ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਜਾਣਦੇ ਆ ਕਿ ਯੋਗ ਦੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰਭਾਵ ਹੈ ਅਸਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਯੋਗਾ ਹੈ ਕੀ ਜੇ ਸਮਝਿਆ ਜਾਵੇ ਸੀ ਯੋਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਮਹਾਰਸ਼ੀ ਪਤੰਜਲੀ ਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਬਿਫੋਰ ਜੀਸਸ ਕ੍ਰਾਈਸਟ ਕਰੀਬ 2500 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ 2500 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਇਹਦੀ ਬੁਨਿਆਦ ਹੈ ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਯੋਗ ਸਿਖਾਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ ਯੋਗਾ ਪਹਿਲਾ ਜੋ ਸ਼ਲੋਕ ਆਉਂਦਾ ਸੰਸਕ੍ਰਿਤ ਦਾ ਯੋਗਾ ਚਿੱਤ ਵ੍ਰਿਤੀ ਨਿਰੋਧਾ ਚਿੱਤ ਵ੍ਰਿਤੀਆਂ ਮੈਂਟਲ ਟਰਬੂਲੈਂਸਿਸ ਮਾਇੰਡ ਫਲਕਚੁਏਸ਼ਨਸ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਨਾ ਮਾਇੰਡ ਫਲਕਚੁਏਸ਼ਨਸ ਨੂੰ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਨਾ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਜੀਵਨ ਸ਼ੈਲੀ ਮਾਇੰਡ ਬਾਡੀ ਅਲਾਈਨ ਕਰਨਾ ਅਲਾਈਨਮੈਂਟ ਆਫ ਮਾਇੰਡ ਬਾਡੀ ਵਿਦ ਦ ਐਗਜਿਸਟੈਂਸ ਆਫ ਗੋਡ ਇਹ ਤਾਂ ਹੀ ਸੰਭਵ ਹੈ ਤਾਂ ਹੀ ਪੋਸੀਬਲ ਹੈ ਜੇ ਅਸੀਂ ਯੋਗ ਵਿੱਚ ਉਤਰਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਯੋਗ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਚੀਜ਼ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਜੁੜਨਾ ਸਿਖਾਉਂਦਾ ਜੋ ਕੁਛ ਸੁੱਖ ਦੁੱਖ ਕੁਛ ਵੀ ਜੀਵਨ 'ਚ ਜੋ ਵੀ ਘਟਦਾ ਉਹ ਸਭ ਕੁਛ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਹੈ ਔਰ ਮਾਇੰਡ ਦੀ ਇੰਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸਟਰੈਂਥ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਮਾਇੰਡ ਇੰਨਾ ਸਟਰੋਂਗ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਕੁਛ ਵੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਕੁਛ ਵੀ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ 'ਚ ਲਿਆਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਕੋਈ ਅੱਛਾ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਅੱਛੀ ਕੋਈ ਅਚੀਵਮੈਂਟ ਤੁਹਾਡੇ ਡ੍ਰੀਮਸ ਤੁਸੀਂ ਪੂਰਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਅਤੇ ਇੱਕ ਯੋਗ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਮਾਰਗ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਮਾਇੰਡ ਨੂੰ ਇੰਨਾ ਸਟਰੋਂਗ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹੋ ਜੋ ਕੁਛ ਤੁਸੀਂ ਇਨਵਾਈਟ ਕਰਦੇ ਹੋ ਆਪਣੇ ਮਾਇੰਡ ਦੇ ਥਰੂ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਘਟਦਾ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਇਨ ਫਿਊਚਰ ਹੁੰਦਾ ਅੱਛਾ ਭਾਰਤ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਹੋਈ ਯੋਗ ਦੀ ਅਤੇ ਵਿਸ਼ਵ ਪੱਧਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਚਲੇ ਗਿਆ 5ਵਾਂ ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਵੀ ਮਨਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸਾਡੇ ਅਤੇ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਵਿਸ਼ਵ ਭਰ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਲਈ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਸੰਕੇਤ ਜਾ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਵਿਸ਼ਵ ਭਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਨਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਸਵਾਲ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ 150 ਕੰਟਰੀ ਅੱਜ ਤੋਂ 5 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਸਾਡੇ ਮਾਨਯੋਗ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਐਫਰਟ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਵਰਲਡ ਲੈਵਲ ਤੱਕ ਲੈ ਕੇ ਗਏ ਨੇ ਔਰ ਇੰਨੀ ਵੱਡੀ ਰਿਕੋਗਨੀਸ਼ਨ ਹੋਈ ਹੈ ਇੰਨੀ ਵੱਡੀ ਰਿਕੋਗਨੀਸ਼ਨ 150 ਕੰਟਰੀ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮਿਲ ਕੇ ਜਿਹੜੀ ਐਗਜਿਸਟੈਂਸ ਜਿਸ ਯੋਗ ਦੀ ਸਾਡੀ ਧਰਤੀ ਤੋਂ ਉਪਜੀ ਹੈ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਅੱਜ 150 ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਕੰਟਰੀ ਕਰੋੜਾਂ ਅਰਬਾਂ ਲੋਕ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਯੋਗ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਔਰ ਹਰੇਕ ਤੱਕ ਇਹ ਸੰਦੇਸ਼ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਨੇ ਕੀ ਕੰਟਰੀਬਿਊਸ਼ਨ ਪੂਰੇ ਵਰਲਡ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕੁਝ ਹੋਰ ਲੋਕ ਵੀ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਯੋਗ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਰੁਝਾਨ ਹੈ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਉਤਸ਼ਾਹ ਹੈਗਾ ਹੈ ਯੋਗ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਕੀ ਸੋਚ ਰਹੇ ਨੇ ਯੋਗ ਕਰਕੇ ਹੁਣ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਸਰੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਪ੍ਰਭਾਵ ਹੈ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਜੀ ਸੰਤੋਖ ਸਿੰਘ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਹੈ ਅੱਛਾ ਸੰਤੋਖ ਜੀ ਯੋਗ ਕੀਤਾ ਅੱਜ ਅੱਜ ਵੀ ਯੋਗ ਕੀਤਾ ਹੈ ਜੀ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਕਰਦੇ ਹੋ ਜੀ ਮੈਂ ਪਿਛਲੇ 32 ਈਅਰਸ ਤੋਂ ਯੋਗ ਕਰ ਰਿਹਾ ਅੱਛਾ 32 ਈਅਰਸ ਤੁਸੀਂ ਲਗਾਤਾਰ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਯੋਗ ਕਰਦੇ ਹੋ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਸਰੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਦੇਖੋ ਜਦੋਂ ਯੰਗ ਜਨਰੇਸ਼ਨ 'ਚ ਜਦੋਂ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਬਲੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਾਹਰ ਫਿਰਦੇ ਆ ਮੈਂ ਉਸ ਟਾਈਮ ਤੋਂ ਯੋਗ ਨੂੰ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਔਰ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਬਾਡੀ ਜਾਂ ਮੇਰੀ ਜਿਹੜੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਹੈ ਜਾਂ ਮੇਰਾ
जो भी आउटलुक है उसमें देख सकते हो। उम्र कितनी है तुम्हारी? 54। 54 ऊपर लगते नहीं, योग के नाल शरीर नु बरकरार रखे हुए। दिस इज़ द रीज़न के योग जड़ा है तुहाडे हर एक तरह के उहदे इंपैक्ट करता है, तुहाडे माइंड ते, तुहाडी बॉडी ते, तुहाडे फिजिकल, तुहाडा सोशल और तुहाडा मेंटली, हर एक तरह की सैटअप से जो योग है वो तुहाडे ते इफेक्ट करता है। जे तुसीं इसनू एक प्रेजेंस ऑफ माइंड के नाल, एक इसनू सिर्फ एक्सरसाइज लैके ही नहीं इसनू किया जाए। अच्छा, योग दे विच आउंदा की है? नठना, भजना, दौड़ना, जिम, ये सारा योग दे विच है? यस, देखो योग दे विच जिहड़ा हैगा नठना भजना तो नहीं, फिजिकल एक्टिविटी जिहड़ी हैगी है किसी भी तरह की वो योग कंसिडर की जा सकती है। केड़ी केड़ी? हर एक तरह की स्पोर्ट्स के नाल रिलेटेड, जिवें असीं कह सकते हैं कुछ भी, ईवन कि जिम जिहड़ा हैगा ओह अपना स्टाइल है, वह अपना सिस्टम है, तुहाडी जिहड़ी आउटर लुक है, तुहाडी आउटर बॉडी है ना, उसनू प्रैफरेंस दी जाती है। योग दे विच जिहड़ा हैगा इंटरनल, सोशल और फिजिकल हर एक तरह की जी हैगी है, उसते कॉन्सनट्रेट किया जाता है जो तक असी योग अडोप्ट करते हैं। तो इस दे नाल ही तुहाडी हर एक तरह का मतलब तुहाडी बॉडी ते इन्ना कंट्रोल हो जाता है योग करन दे नाल कि तुसी किसी भी तरह की टेंशन, किसी भी तरह का जिहड़ा अज का सिस्टम है उसनू किसी भी तरह जिहड़ा तुसी कंट्रोल कर सकते हो, और तुहाडी किसी भी तरह माइंड ते या तुहाडी बॉडी ते या तुहाडा फिजिकली या तुहाडा सोशली या तुहाडा किसी भी एंगल ते जिहड़ा हैगा बंदा अगर योग करता है तो कोई उसते वो नहीं कर सकता। कितना ना कितने योग का पॉजिटिव प्रभाव देखने को मिलता है। बहुत बहुत धन्यवाद। तो कुछ होर लोगों के नाल भी गलबात करते हैं, जानते हैं कि उन्होंने योग नू लेके किस तरह का प्रभाव है। योग किया जी? हाँ जी, मैं योग कॉलेज ही हाँ, योग इंस्ट्रक्टर हाँ, मैं उत्थे पिछले 12 साल तो मैं उत्थे वर्क कर रही हैगी। साढ़े योग जी है अपने आप से एक बहुत ही प्रभावशाली पद्धति है जिड़ी कि पूरे विश्व साढ़े प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने फैलाई है, और मैं परसनली अपने कॉलेज वालों भी उन्होंने बहुत बहुत धन्यवाद करती हाँ कि साढ़े प्रधानमंत्री जी ने जो इनिशिएटिव लेता वो पूरे विश्व नो एक हेल्प कर रहा है, पूरे विश्व नो हर एक पहलू ते, पर्सनैलिटी के हर पहलू ते उन्होंने वर्क करता है। योग जड़ा शारीरिक ही नहीं, मानसिक और अध्यात्मिक और समाजिक रूप से भी सारे नो उपर उठाने का जिम्मा लैंदा। बहुत बहुत धन्यवाद। सो लगातार लोगों के नाल गलबात कर रहे हैं कि योग नू लैके लोगों के वक् वक् प्रतिक्रम भी सामने आ रहे हैं। सो कुछ होर लोग भी मौजूद ने, जानते हैं कि योग नू लैके उन्होंने की प्रतिक्रम ने। सत श्री अकाल जी। सत श्री अकाल सर। की नाम है जी? सुमंत। अच्छा, अज योग दिवस मनाया गया 21 जून में रखा गया है, रोजाना योग कर दो कि अजले दिन ले? नहीं, रोजाना, मैं योगा टीचर हाँ। अच्छा, इतने सारे योगा टीचर आए हुए हैं, तो आम लोग ज विदाउट योगा बैकग्राउंड तो किन्ने क गिणती दे विच लोग होणगे इत्थे? सर, साडा कॉलेज सी योगा कॉलेज, उहदे 600 बंदे सी जिहड़े रेगुलर योग करदे आ, ते वैसे आम लोग जिहड़े सी उह 2800 दे आसपास सीगे जिहड़े रेगुलर योग नहीं करदे आ। हाँ। अच्छा, तुहानू की लगदा कि हुण अज जिहड़ा 21 तरीक, हालांकि इस तों पहलां वी इह 5वां अंतरराष्ट्रीय योग दिवस है, जिहड़े लोग योग नहीं करदे उह हुण इस वार तों योग करना शुरू करनगे, किन्ना क फर्क पैंदा लोकां दे उत्ते? बहुत ज़्यादा फर्क पैंदा है, जब योग दिवस होकर जाता है तो उस तो बाद एडमिशन बहुत ज़्यादा, साडा कॉलेज है योगा कॉलेज, उत्ते एडमिशन होंदियां जनरल पब्लिक दियां, उत्ते बहुत फर्क पैंदा है, वहाँ मतलब वधदियां एडमिशन। सत श्री अकाल जी। सत श्री अकाल जी। सर, की नाम है जी? मेरा गुणनिधि शर्मा है जी। अच्छा, अज योग दिवस मनाया गया, योग नू लैके किस तरह का लोगों के प्रभाव जा रहा है, तो रोजाना योग करते हो? हाँ जी, असं रोज़ाना करते हैं जी। मैं हिंदी में बात कर सकता हूँ? तो ऐसा है, पहले तो शुरुआती जो इनिशियल स्टेज थी, जैसे 2015 से ये शुरू हुआ, उसमें तो योग धीरे धीरे लोगों को जोड़ने का ही इसमें माध्यम था। आगे जाके अब लोग थोड़ा सीरियसली इससे जुड़ने लगे हैं, और कुछ लोगों को हम ऑब्ज़र्व कर रहे हैं, मैं गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ योग 23 में हूँ, तो हम ऑब्ज़र्व कर रहे हैं कि कुछ लोग बड़ा रिलीजियसली सवेरे भी करते हैं, शाम भी करते हैं, और उनको फर्क भी नज़र आने लगा। मन नू किस तरह की शांति मिलती? कहिंदे ने तन ते मन नू शांत करन दा ते बेहतरीन तरीके दे नाल काम करन दे लई योग एक वधिया जिहड़ा है एक साधन हैगा, मानदे हो इस गल? हाँ, भगवत गीता में लिखा है परम शांतिम अधिक अच्छति, जिहड़ा बंदा करदा है योग जी, परम शांति, परम शांति मतलब हम ये कह सकते हैं कि जो सबसे बड़ी एक जो सबसे बड़ी शांति है, हमें ना पैसे से मिल सकती है, वो ना धन दौलत, किसी चीज़ से नहीं मिल सकती जो शांति, वो स्वास्थ्य से और एक अपनी जो स्पिरिचुअल नॉलेज है उससे मिल सकती है, वो योग से प्राप्त होती है जी। बहुत बहुत धन्यवाद। सत श्री अकाल जी। हाँ जी, सत श्री अकाल जी। की नाम है जी? मेरा हरीश शर्मा है, पंडित हरीश शर्मा। अच्छा हरीश जी, योग किया है, तन मन हुण तंदुरुस्त लगता है? मैं एक गल दसा जी,
जे साडा तन ही नहीं चंगा तो मन कितना रहूगा, है कि नहीं? बिल्कुल, सब तो जरूरी चीज़ है कि साडा जो तन चंगा रहूगा ना तो ही आप मंदिर भी जा सकते हैं, गुरुद्वारा साहब भी जा सकते हैं, पूजा कर सकते हैं, अरदास कर सकते हैं, पर जे साडा तन ही नहीं चंगा है ना, जे साडा तन स्वस्थ होएगा ना जी, अरे जिहड़ी साडी योग की विद्या ना जी अजकल की बनी हुई है, सदियों तो बनी हुई है ना, और इसनों देखो आप इंग्लिश दवाइयों के पिछे जाके इंग्लिश मेडिसिन के पिछे जाके हज़ार लखों रुपए खर्च करने विश्वास करते हैं, पर जे सानू प्राकृतिक रूप से नैचुरल रूप से ये योग नाल करन नाल साडा जीवन स्वस्थ हो जाए तो सानू दसो ना होर की चीज़ है, पर आप इस चीज़ को मनते नहीं है कि नहीं जी, आप मनते नहीं कि देखो इस नाल कोई खर्चा नहीं, कोई कुछ लाना नहीं, बस सुबह थोड़ा टाइम रोजाना करते हो योग? अरे महाराज जी बिल्कुल करते हैं है ना, पर मैं ये गल कहना, मैं सबनों कहना चाहता तो राही हर बंदे ये कहना चाहता भाजी दसो जे सानू प्रकृति ने कोई चीज़ दिती है जिदे विच साडा हींग लगे ना फिट करी अरे रंग आवे चोखा, जे सानू कोई बिना लाए कुछ मिलता होए फायदा मिलता होए तो दसो करना चाहिए कि नहीं, पर आप इस चीज़ को मानते नहीं क्योंकि सानू आदत पई है अपना सारा कुछ खर्च करके चीज़ प्राप्त करने सानू चंगी लगती है, जे मुफ्त से मिले प्रकृति तो मिले तो सानू मानना चाहिए है ना जी, ठीक है कि नहीं? ठीक है, मैं तो चाहना साढ़े सारे वीर तुसी भी करया करो ठीक है, असी भी योग नूं हुण अपनावांगे क्योंकि काफ़ी उत्साह जिथे नौजवानों के देखने मिल रहे हैं, हर वर्ग के लोग योग नूं लैके काफ़ी उत्साहित ने, गलबात करते हैं कुछ होर लोग मौजूद ने। सत श्रीकाल जी। सत श्रीकाल। की नाम है जी? मेरा नाम संतोष खुराना। अच्छा तुसी, अच्छा 68 ईयर, कदों तो योग जिहड़ा है जिंदगी दे विच धार लिया? स्कूल तो, फ्रॉम द स्कूल, मैं तो 30-35 साल हो गए। 30-35 साल हो गए योग करदे? और इदा नहीं लगे भी योग करन दे विच टाइम की बर्बादी हो रही है या शरीर नूं थकान होंदी? पार्ट ऑफ लाइफ, नहांदे आ, दंद साफ करदे आ, मूँह साफ करदे आ, अगर योग ना करिए तो अंदर तो साफ कितों होएगा, उपरों तो सारी सफाई कर लेंगे लेकिन योग दे नाल सड़ियाँ इनियाँ क्रिया जिन असं अंदर दी पेट दी सफाई, नक दी सफाई, दिमाग दी सफाई, इवन ब्लड सर्कुलेशन, आई डू द हैड स्टैंड आलसो, बक आसन आलसो, ताकि जिदे नाल असी सारा दिन चलते हैं, पैदल चलते हैं, सारा लोड साडा लत्तां दे उत्ते हुंदा, सानू इत्थों कितने मिलेगा। सो लोगों के नाल गलबात की, योग दिवस में लैके लोगों के वक् वक् प्रतिक्रम जिहड़े सामने आए, अज पंजवां जिहड़ा अंतरराष्ट्रीय योग दिवस चंडीगढ़ दे विच मनाया गया, वड्डी गिणती दे विच लोग पुजे, लोगों के लोगों ने साडे नाल गलबात भी की, तो योग नूं लैके लोगों के विच काफ़ी उत्साह भी देखण नूं मिलिया, जिथे लोगों ने कहा कि कुछ लोगों ने वड्डे पद्धर दे उत्ते पिछले काफ़ी लंबे समय तो जिहड़ा योग नूं अपनी जिंदगी दे विच अपनाया होया सी, तो उस दे नाल काफ़ी पॉजिटिव रुझान भी लोगों के विच सामने आया। सो अज दे पंजाब बोलदा दे विच बस इन्ना ही, इस दे नाल ही मैनूं अमनदीप सिंह नूं दिओ जी आ गया, धन्नवाद।